बॉलीवुड गुलकारा आशा भोसले की आज मुंबई में आखिरी रसूमात के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। हजारों मद्दा अपनी महबूब आवाज़ को आखिरी बार देखने के लिए जमा हो रहे हैं। आफरादा खानदान के मुताबिक पीर की सुबह ग्रैंड लोअर बिल्डिंग में वाक़ उनकी रिहाजगाह में सुबह तकरीबन 11 बजे से आखिरी दीदार का सिलसिला शुरू हुआ, जहां आम अफराद, फिल्मी और मशहूर शख्सियतें, सियासी कायदीन ने भी आशा भोसले का आखिरी दीदार किया। अहल खाना ने बताया कि शाम 4 बजे मुंबई के मारूफ मुकाम शिवाजी पार्क में सरकारी एजाज़ात के साथ उनकी आखिरी रसूमात अदा की जाएंगी। इस मौके पर सरकारी सतह का प्रोटोकॉल भी यहाँ पर इख्तियार किया जाएगा और इनकी आखिरी रसूमात में इम्कान यह है कि कई शख्सियतें शिरकत करेंगी।